when first song was shot in Switzerland, probably everybody said, oh, you know, great visuals, let's do it again. So you start doing it again. So I think that's a recipe for disaster. What happens the first time is unique in nature, second time is not unique in nature. When even probably Dharmendra, I don't know who wrote that dialogue, he must have said, ki, apni maa ka doodh piya to mere samne aao. That must have been a great dialogue, I think, that's once upon a time. Now we laugh at it, but it got repeated in every film. So I think one should strive to be unique every time, but you can't have a formula. No, but there's no formula. I might falter, you know. There are many people who made successful films, and we will strive to make films, but success or failure, there are various other reasons, I guess, for it. You know what, I have a set of rules which Abhijat and me follow, which we keep a little list, that these are the things we should do while writing a script. You might still fail, I'm not saying that. And one of the rules, as I just said earlier, is to always try and find a unique story. The other rule is to pick triggers from life. You know, a lot of filmmakers I meet, some of my friends also, and I find it very funny when people come and say, yaar, ek kamal ki DVD mili hai, let's make a film. You know, there's another bunch of people who come and say, ki, arre yaar, ye first half year DVD se, second half year DVD se, wo ek scene, ek gaana usme se, 10 DVD mili, usme se film bana lenge. Thoda mehnat zyada hai. But I always feel that if you pick from your own experiences, those scenes translate as unseen scenes, you've not seen something before, and they translate into magic on screen. So, because all of us, it's not that anybody's less. Everybody will have a life full of experiences. And if you pick from that, chances are those scenes will be not seen before. That she'll be able to. It's coming on headlines today. Television, and I think. You know what happens? I believe that when people tend to take extreme stands, the truth, the reality falls somewhere between two stools. There are people who believe that there is tremendous intolerance. There are people who believe there is no intolerance at all. I think both of them have taken extreme stand. The fact is that, yes, there are certain incidents which show a certain level of intolerance in the society, not by the society, let's be clear, by certain sections of society. Indian society, by and large, is a tolerant society. It was always a tolerant society, will remain tolerant. But in spite of a tolerant society, there are some people who take intolerant stances. But we have to differentiate between the society and those groups, those certain schools of thought. So, yes, there is some truth that there is a certain level of intolerance and certain people have become, certain sections of society have become rather bolder about it. And there is another truth that it is a tolerant society. So the truth is somewhere between two extreme stands. That's what I feel. अब फरहान तो खुद देते हैं प्रेस को इंटरव्यू अब मुझे वो भी काम आप क्यों करवा रहे हैं वो कर लेंगे मैं जवाब आपको दे दिया आई हैव गिवन दैट आंसर आई डोंट थिंक दैट द सोसाइटी बाय लार्ज इंडियन सोसाइटी इज एन इंटॉलरेंट सोसाइटी एंड आई डू बिलीव दैट देयर आर सर्टेन सेगमेंट्स सर्टेन पीपल सर्टेन ग्रुप्स व्हिच आर बिकमिंग बोल्डर एंड टेक वेरी इंटॉलरेंट स्टैंड But you can't blame the whole society for that.
See, I feel if you first, it's all started with this whole episode interview with Aamir Khan. If you analyze that interview, it's not that Aamir Khan called for a press conference and said that, you know, this is what I feel. He was called for an award function. He was asked on various topics. And one of the questions happened to be this. Now, he answered, and even if you take the answer, what he said, he's clearly said that I feel distressed. I feel sad that my wife once said this to me. Now, to me, it is a very innocent answer. उन्होंने अपने चाहे अपने शायद होता अपने घर की बात पब्लिक में बता दी. अब उसको मेरे हिसाब से तो इग्नोर कर देना चाहिए था, मगर जिस ढंग से लोग टूट पड़े हैं तो कहीं मुझे थोड़ा इंटॉलरेंस दिखता है. एज जावेद साहब साइड एक सर्टेन सेक्शन में दिखता है इंटॉलरेंस, पर मुझे लगता है कि कहीं थोड़ा मीडिया का भी ये रोल है कि उसी चीज़ को हाईलाइट किया गया, जैसा आप अभी भी थोड़ा सा कर ही रहे हैं कि ये काम को छोड़ के आप उस काम पे आ गए जहाँ लगता है कि शायद ये हेडलाइंस बनेंगी इस पर. तो मुझे लगता है थोड़ा आई थिंक हम सबको कहीं थोड़ा सा टॉलरेंट होना चाहिए कि, और उस बात से ये कनेक्ट कर दी गई बात कि वो मुसलमान है, और ये थॉट तो हमारे मन में कभी नहीं आया. मैंने हर दिवाली आमिर के घर में मनाई है एक्चुअली, तो ये थॉट तो हमारे मन में नहीं आता. आज मुझे किसी ने पॉइंट किया कि मैं जावेद साहब के साथ बैठा हूँ, तो हमारे मन में कभी नहीं आया कि कोई हिंदू और मुसलमान साथ में, वो थॉट आते नहीं, और ये थॉट शुड बी द लास्ट थॉट आई थिंक. तो उस मुझे लग रहा है कि जिस ढंग से फैल रहा है उससे थोड़ा सा एक डिवाइड आ रहा है, और उसको कहीं आई थिंक वी शुड पिक अप सम पॉजिटिव थिंग्स एंड टॉक अबाउट दोज थिंग्स. वी ऑल नीड टू बी केयरफुल, द प्रेस नीड्स टू बी केयरफुल. व्हाट्सएप पे और इन सब पे मीडिया पे भी जो गंद फैलता है वो भी थोड़ा मुझे लगता है, पता नहीं क्यों, कुछ थोड़ी ज्यादा हो रही है मुझे ऐसा लगता है. See, it is fiction. Actually, this Sanju's story was stranger than fiction. Actually, if you, it's I'm not saying it's fiction, but stranger than fiction. When you hear the whole story, this fell into my lap actually in a way where Sanju one day opened up and started talking about his story. मुझे बड़ी interesting लगी, तो मैं बैठ गया उसके साथ. 25 दिन मैं उसके साथ बैठा रहा, उसकी कहानी सुनता रहा, और the only reason to make that film is because I think it's a very engaging story and I felt this should be told. There's no other reason. देखिए एक बात बताऊं, जो टॉपिक निकला उसके बाद आप सवाल कर लीजिए कि कहा जाता है इट्स अ क्लीशे, ऑलमोस्ट अ क्लीशे दैट ट्रूथ इज स्ट्रेंजर देन फिक्शन. वो तो होना ही है, होना ही चाहिए उसे. उसकी वजह है कि फिक्शन को ये कॉम्प्लेक्स होता है कि यार मैं सच नहीं हूँ. तो वो अपने लिए लॉजिक और आर्ग्यूमेंट और रैशनल पैदा करता है कि भाई आप मुझे बिलीव कीजिए, देखिए ये रीजंस हैं बिलीव करने के. ट्रूथ को ऐसा कोई डर ही नहीं है कि मैं ट्रूथ नहीं हूँ, तो है, तो उसे कोई रीज़न देने की ज़रूरत नहीं पड़ती, कोई लॉजिक देने की ज़रूरत नहीं, कोई रैशनल. इट हैज़ हैपेंड. तो ट्रूथ विल ऑलवेज हैव मोर रूम टू बी स्ट्रेंज देन फिक्शन. फिक्शन डर जाता है, अरे कोई मानेगा नहीं, तो ज़रा थोड़ा सा तो मैं रीज़नेबल हो जाऊँ. ट्रूथ को रीजनेबल होने की जरूरत नहीं है. जावेद साहब कैन से इट लाइक दिस परफेक्ट. सी मेरा टेक सेंसरशिप पे ये है कि मुझे लगता है रेटिंग होनी चाहिए, सेंसरशिप नहीं होनी चाहिए, रेटिंग होनी चाहिए. आपको ऑडियंस को बता देना चाहिए कि ये फिल्म एक 12 साल का बच्चा देख सकता है, 15 साल का देख सकता है, 18 साल का देख सकता है. आप रेटिंग के कैटेगरीज बना दें, ना कि एक वर्क ऑफ आर्ट को आप बैठ के डिसाइड करेंगे क्या काटना है और क्या नहीं काटना है. थोड़ा तो रिलीज के लिए रुक जाइए. इट्स टू अर्ली, आई थिंक इट्स टू अर्ली. आई हैवंट इवन स्टार्टेड, आई एम स्टिल राइटिंग द फिल्म. इट्स टू अर्ली, वी आर गोइंग टू शूट नेक्स्ट ईयर. अभी लिख रहे हैं, प्रोसेस है, वो जर्नी है अभी तो बनते बनते. देखिए मैं आपको, सैमुअल गोल्डविन जो MGM के मालिक थे, उनसे किसी ने पूछा कि आपने जो पिक्चर बनाई है इसमें मैसेज क्या है.
क्या मैसेज दे रहे हैं आप? तो उसने कहा कि व्हेनेवर आई वांट टू गिव अ मैसेज आई यूज द टेलीफोन. तो है क्या, अगर कहानी अच्छी है उसमें ह्यूमन वैल्यूज़ है, ह्यूमन एक्सपीरियंसेस है, इंटरेक्शन है, ह्यूमन इंटरेक्शन, तो उसमें मैसेज जो है वो खुद ब खुद निकलती है. फिल्म मेकर का या राइटर का काम मैसेज देना नहीं है, वो उसको सिर्फ इंसान को डिपिक्ट करे, वो ह्यूमन सिचुएशंस को डिपिक्ट करे, वो मैसेज तो खुद ब खुद निकलेगी. जब वो मैसेज देने बैठता है राइटर या डायरेक्टर, तो वो एक बहुत बोरिंग काम करता है, इसलिए कि वो मॉरलिस्ट हो जाता है और वो बोर फिल्म बनाता है. फिल्म में से मैसेज निकल आए बहुत अच्छी बात है, अगर उसकी वैल्यूज़ अच्छी होंगी, अच्छे इंसान होंगे, उनके अच्छे ह्यूमन मोमेंट्स होंगे, तो मैसेज तो खुद ब खुद निकलेगी. आप अगर डंडा लेके बैठे अब मुझे ये मैसेज देनी है, तो यू विल मेक अ वेरी बोरिंग फिल्म, बिकॉज यू विल आस्क योर कैरेक्टर टू बिहेव अकॉर्डिंग टू द मैसेज. मैसेज नहीं निकलेगा, नॉट अ राइट थिंग टू डू. फिर मैसेज नहीं निकलेगा, ऑडियंस निकल जाएगी. देखिए, मुझे तो ऐसा लगता है कि कुछ आमतौर से कोई क्लैरिटी नहीं है, ये आज की बात नहीं है, ये हमेशा से मुझे सेंसर बोर्ड. हालांकि लेट मी टेल यू वन थिंग, पर्सनली मुझे कभी कोई ऐसा सीरियस प्रॉब्लम नहीं हुआ, एक्सेप्ट फॉर एक पिक्चर थी शोले, जिसमें उन्होंने कहा कि नहीं, गब्बर सिंह का एंड में मर्डर नहीं होना चाहिए, बाकी सब तो मर गए, गब्बर सिंह को सेंसर बोर्ड ने बचवा लिया. तो कहा तो एंड रीशूट करना पड़ा हमको. तो उसके अलावा कोई मेजर प्रॉब्लम मैंने तो अपने इतने साल के करियर में नहीं देखा, लेकिन लोगों को हुआ है. और उसकी वजह यह है कि मुझे ऐसा लगता है कि जो गाइडलाइंस आप कितनी भी डिफाइन कर लीजिए, वो गाइडलाइंस के ऊपर पिक्चरें जो है वो सेंसर नहीं हो सकती हैं. परहैप्स व्हाट इज़ नेसेसरी इज़ द क्वालिटी ऑफ द पैनल विच विल मैटर, कि जहाँ और ज़्यादा सेंसिटिव, आर्टिस्टिक, आर्टिकुलेट पीपल हु अंडरस्टैंड सोसाइटी, हु अंडरस्टैंड लिटरेचर, हु अंडरस्टैंड सिनेमा, अगर इस तरह का हम बनाएंगे और हम अपने पैनल्स का स्टैंडर्ड और अच्छा करते रहे, ये पैनल जो है वो किसी को अगर कोई काम नहीं कर सके, अच्छा चलो इसको ऐसा करो सेंसर बोर्ड में रख दो, ये नहीं होना चाहिए, तो खुद ब खुद ये बेटर होगा. मतलब क्या क्या, अगर आप सेंसर की हिस्ट्री देखें तो ऐसी ऐसी बातें, एब्सर्ड बातें मिलती हैं. एक पिक्चर बनी थी, इट वाज अ ऐसी स्टंट फिल्म थी जिसमें वो हीरो छतरी में हवा में उड़ रहा है, ये हो रहा है, इस तरह की फिल्म. उस पिक्चर का टाइटल था, याद थे कोई 40 साल 45 साल पहले की बात, ये बम्बई है. तो सेंसर बोर्ड ने कहा कि नहीं, आप ये टाइटल नहीं रख सकते, ये बम्बई है. नहीं, इसलिए कि बम्बई में कोई ऐसे नहीं उड़ता है. तो उसने टाइटल चेंज कर दिया और पिक्चर रिलीज हुई. क्या ये बम्बई है? इट इज़ अ रियलिटी. तो इस तरह की भी बातें होती रहती हैं. फिर कहीं आप काट दीजिए, वो जोड़ दीजिए, ये नहीं हो सकता. अब एक कोई पिक्चर बनी थी भगत सिंह पे, उनके हाथ में वो कार्ल मार्क्स की किताब थी, उन्होंने कहा ये शॉर्ट काट दीजिए. अभी भगत सिंह वॉज अ हार्ड कोर मार्क्सिस्ट, वो तो आप ये रियलिटी को तो नहीं चेंज कर सकते ना, उसको निकाल देने क्या मतलब है? और इस पे इतराज़ क्या है आपको कि अगर भगत सिंह मार्क्सिस्ट है, मार्क्सिस्ट होना क्या कोई पाप है इस मुल्क में? ऐसा तो है नहीं, यहाँ तो पार्टीज हैं. तो कुछ इरेशनल बातें हमेशा से होती आई हैं, अब इन दिनों कुछ दो चार एक ज़्यादा हो गई, लेकिन ये कोई नई बात नहीं. आई थिंक बाय एंड लार्ज व्हाट इज़ रिक्वायर्ड इज़ रेजिंग द स्टैंडर्ड ऑफ द पैनल. See, actually, I've been very closely associated with this. I've been talking to the students. I've also been talking to the ministry. And I don't think this, for me at least, is the right platform, because I've been trying to get them together and do solve the problem. So I don't think I should really talk about it here. Sir,
हाँ, ये कई बार हुआ है कि ये हिस्टोरिकल नहीं है या ये हिस्ट्री के हिसाब से करेक्ट नहीं है. फैक्ट ये है कि शायद ये उसमें कुछ सच भी होता होगा, ऐसी बात नहीं है कि हर चीज़ जो हिस्ट्री के हिसाब से बिल्कुल करेक्ट नहीं हो. बिकॉज व्हेन यू टेक हिस्टोरिकल कैरेक्टर्स एंड मेक ए स्टोरी, यू टेक सर्टेन लिबर्टी. इट इज़ ऑल ओवर द वर्ल्ड. तो उसको बिल्कुल, वो अगर बिल्कुल ही आप ऑथेंटिक बनाएंगे तो देन इट विल टर्न इनटू अ डॉक्यूमेंट्री. तो उसे फिक्शनलाइज, तो आपको डायलॉग टू डायलॉग उन कैरेक्टर्स ने क्या बात की थी और जोधाबाई ने अकबर से क्या कहा था और अकबर ने क्या जवाब दिया था, वो तो आपके पास रिकॉर्ड है नहीं. तो ऑब्वियसली यू फिक्शनलाइज थिंग्स टू अ सर्टेन एक्सटेंट. एंड आई थिंक दिस मच ऑफ क्रिएटिविटी शुड बी अलाउड टिल इट डजंट बिकम डिरोगेटरी फॉर अ रिस्पेक्टेबल कैरेक्टर. तो आपको थोड़ा तो आर्टिस्टिक मार्जिन देना पड़ेगा. ये कहें ये बिल्कुल ऐसा नहीं हुआ था, हो सकता नहीं हुआ, लेकिन एग्जैक्टली क्या हुआ था वो कोई भी नहीं बता सकता. तो मोटा मोटा मालूम होता है. तो उसके बीच में जो कड़ियाँ हैं वो तो डायरेक्टर और राइटर के इमेजिनेशन से ही फील होती हैं. एंड आई थिंक टू, अगर वो डिजास्टर्स कोई बात ना हो जाए, कोई बिल्कुल एक डिफेमेशन की बात ना हो जाए, तब तक के लिबर्टी देना ज़रूरी है. और इस मामले में अगर टॉलरेंस का लेवल थोड़ा बढ़ जाए तो अच्छा रहेगा. No, that's about it. As I mentioned, that's the last question, and you have asked questions before. So thank you, everybody. Hope to see some of you in the evening as well when the real event takes place at the Boat Club. Thank you, Mr. Hirani. Thank you, Javed Saab. Thank you. A common light question to begin with. It's said that normally a writer finds his creativity when he's one peg down. Has that ever happened with Bhagat? Do you know, it is a total myth. Okay. And I'll tell you, not because I'm a writer. Uh-huh. I'm telling you because fortunately I was in a situation, I was born or brought up in a family and then in a circle where I have seen many writers, great writers from a very close quarter. And I have spent a lot of time with them. I have lived in their houses and so on. Nobody writes a line after drinking. It's a total myth. You see, writing is also a job like any other job. Somebody makes a machine, somebody makes furniture, somebody makes houses, somebody makes poems. And everything, every art has a craft also, and craft needs pin-sharp mind. Yeah. Every craft needs pin-sharp mind. Nobody writes anything after drinking. After drinking, artists, singers, musicians, writers, poets only talk ill of other writers, other poets. That is what they do. And try to prove that they are the best. That's all. Okay. But when they have to write, they sit down like responsible people. Yes, maybe they have an idea in their mind, and the idea keeps on rolling somewhere, wandering, meandering here, there. They keep on, and it keeps collecting moss. And one day the writer feels, now I am prepared enough. Their subconscious tells them that, all right, you take over now. And then they sit down and they write like responsible people. Writing is serious business. Aisa thodi ki daru pee ke likhne lage, aisa kuch nahi hota hai. Ye sab kahaniyan hain. Raju sir, my question is to you. You know, how does it feel to be everybody's favorite? So when you ask any actor today, who do you want to work with? You know, this name pops up, Rajkumar Hirani. So how does it feel to be wanted by each and every actor? Very good. Okay. No, obviously, you know, obviously, we all make films to be, we want your films to be appreciated, and when it's appreciated, it becomes easier to make your next film. And
ultimately all of us want to just make films. That's our life, and the easier it becomes, then you can make the kind of cinema you always wanted to make. You can try different things. So, yes, it's. He's too modest to talk about himself, so let me take over. You see, when I had seen his first film, I didn't know him as a person. I'd never met him. But when I saw the film, I was very keen to meet him. And ultimately, we met, incidentally, I mean, it's an uncanny coincidence, that in a situation like this, that we were three people and we were interviewed by the media, and that was the first time I met him. And I said, because I had seen his first film, that I think for making this kind of film, you don't need only a good writer or good director or a good filmmaker. You have to be a good person also. And I hardly know him at that time. I said, now I know him much more than what I did that time. But I'm sure that he's a very nice man. Only a nice man can make this film. A good person can make this picture. Because what you see in his film, then this is what is recurring in his film. Every film has a different story. If he has carried characters like Munna Bhai and his alter ego, that doesn't mean that it's the same story. These are different stories. But what is common till PK is that you have great human value. That makes his film distinct. And you cannot, people have become clever. They have become smart. They know how to edit films. They know what are the sound effects, what is the camera effects, how they will use this dolly and that dolly, so on and so forth. Mm. But ultimately, what is there which will touch the human heart? I'm afraid more often than not, it is left to be desired. So what people lap up in his film, and why at the moment he is one filmmaker, that he appeals to the cross-section of the society, is that in any section of the society, they are human beings. When the film is addressing not a particular class, but the basic human being, it will be appreciated by others. The moment you move from there, then there are certain other things which will belong to a certain class. So that certain class will appreciate that film. And his films are universal because the morality or the emotion of the film is universal. Thank you, Javed sir. You should ask him all the questions. Javed sir, yeah? One question. From back in the day till today, you've literally seen the evolution of cinema, you know, from how films used to be to how films are today. If you think I'm Dada Saab Phalke, then you are slightly exaggerating. No, but sir, but my point is that when you see films today, the cinema of today, what do you think is the thing that we should actually retain in our films even today from the earlier times, and what is the thing we should let go of? Dekhe, kya hai, life is not linear. It takes two steps forward, two steps backward, one step forward, and you just don't know. It offers you packages. There was a package in 50s, there was a package in 60s, the package today. And every package had certain good things and certain bad things. Certain goodies and certain bitter pills. Ab wo hum weigh karte rahe, kaun sa better hai, kya hai. Jis generation ka jo package hota hai, wo use own karke chillane lagti, yahi best hai. But that's not right. The fact is, if you will see an average picture of the 60s, average film, I'm not talking for every film, you see how tackily it was made. Colors are so bad. Taking is so immature, performances are so melodramatic, over the top, dialogue is so flowery. Ye bhi hai. Ab wo kuch picture, ab kya hota hai, ki wo chhalni se baki cheezon nikal gayi, kaun bacha? Guru Dutt, Bimal Roy, Mehboob, Raj Kapoor, saab pehle ye filmen banti thi. Aisa nahi hai. Bohut buri buri filmen bhi banti thi. Aur aaj bhi aap dekhiye, to kuch achhi filmen ban rahi hai, aur kaafi to buri hoti hai, pehle bhi kaafi filmen buri hoti thi. अभी हमारा क्या हुआ है कि ऑन वन हैंड जहाँ तक टेक्निकल क्वालिटी है, साउंड है, विजुअल है, आपको मैं एक बात कहूँ जो बड़ी कंट्रोवर्शियल हो सकती है, लीव साइड एक्टर्स लाइक दिलीप कुमार और फिर बलराज सहानी और अमिताभ बच्चन, ये चार पांच बहुत अच्छे एक्टर, मुझे नहीं लगता कि इस वक्त कोई एक्टर उनके स्टैंडर्ड का है. लेकिन अब देखिए पैराडॉक्स क्या है,
कि बाय एंड लार्ज एक्टिंग स्टैंडर्ड पहले से बहुत बेटर हो गया. जो हैमिंग पहले आपको दिखती थी वो आज नहीं दिखती है. तो ये भी कुछ अच्छा भी हुआ है. और मगर ये भी सही है कि यू डोंट हैव अनदर अमिताभ बच्चन और अनदर दिलीप कुमार, ये भी सच है. और अनदर बल्लाद सहनी, ये भी सच है. मगर ये भी सच है कि जो जनरल स्टैंडर्ड है वो बहुत बेटर हुआ. इतनी हैमिंग होती थी. ये भी फैक्ट है कि शायद हमारी राइटिंग का स्टैंडर्ड वो नहीं रहा है जो पहले था. लेकिन ये भी सच है कि जो क्लिशेड आप एवरेज हिंदी पिक्चर में, ये मत पूछो क्या हुआ, ये पूछो क्या नहीं हुआ, ये अब नहीं होता. माँ मुझे समझने की कोशिश करो, ये तो नहीं होता ना. थिएट्रिकल डायलॉग नहीं होते इन एनी गुड फिल्म ऑफ टुडे. द डायलॉग इज सच टाइम वंडर, क्या बात है. कैन आई राइट इट लाइक दिस. अभी हमने देखी तलवार, आप देखिए उस पिक्चर का डायलॉग, एक जुमला झूठा नहीं है. तो ये क्वालिटी भी तो है, यू हैव टू अप्रिशिएट दैट. तो कुछ अच्छा कुछ बुरा, जो इमोशनल डेप्थ है वो थोड़ी अभी कम लगती है, थोड़ा और होना चाहिए. वो क्या इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन हो गया है. पहले इतनी थिएट्रिक्स हो, इतनी माँ और ये वो, इतना ड्रामा होता था कि ये जनरेशन को इतनी चढ़ाई के उधर निकल गई. ये इक्वल एंड ऑपोजिट जो रिएक्शन है वो भी गलत है. आई फील इन सॉन्ग्स इन सीन्स देर इज अ काइंड ऑफ अ हेजिटेशन एंड शाइनेस अबाउट इमोशन. दैट इज ऑल्सो रॉन्ग. डोंट बी थिएट्रिकल. बट इमोशन तो है ना जिंदगी में भाई, उसे क्यों. आज रोमांटिक गाना नहीं होता. पीपल थिंक दैट इज टू थेरेपी. अब क्या रोमांस बंद होगा, मुझे मालूम तो बताओ. होता नहीं होता आजकल. हाँ होता है तो ठीक है, फिर क्या. पिक्चर में क्यों, पिक्चर में नहीं होता वो. देखो रोमांटिक गाना या तो उसे बॉयस्ट्रस कर देते हैं और या कॉमेडी कर देते हैं. मगर एक रियली रोमांटिक मोमेंट हो और रोमांटिक गीत हो, अब होता ही नहीं. बिकॉज दे आर एम्बैरस्ड अबाउट इमोशन. दे फील अरे ये तो हम वही कर रहे हैं, वो नहीं होना चाहिए. राजू सर, सिनेमा इज गेटिंग रियलिस्टिक. Our audience finds it difficult to adjust to it because apparently then it's said because if a dark film is made, then they're like, no, it's too dark. This is not how the society operates. So then what does the director, for that matter, or a scriptwriter take from it? That then how are you supposed to make a film? If you're going towards the realistic side, then the audience apparently... No, no, you have to be, you have to be clear what is your target audience. Okay. You know, if Raju Sahab is speaking at a seminar, he'll speak in different language. With different metaphor. If he is making those same very points to 10,000 people, then he will speak in a different language. He will make the same point. आपकी target audience क्या है, आप address कैसे कर रहे हैं, पहले तो आप ये clear हो जाइए. अगर आपने speech तैयार की seminar के लिए और 2 लाख आदमी में बोल के आप बोल रहे लोग सुन नहीं रहे, तो गलती आपकी है. फिर वो वैसी speech आपकी होनी चाहिए. मैं content नहीं change कीजिए, मगर communication आपका ऐसा होना चाहिए जो 2 लाख आदमी तक पहुँचे. जहाँ एक्सपर्ट बैठे हैं, बहुत ही स्कॉलरली लोग हैं, इवॉल्व थिंकिंग के लोग हैं, वहाँ आप दूसरी लैंग्वेज में दूसरी तरह से बात करेंगे. तो जो सिनेमा है वो अगर आप एक नीश ऑडियंस के लिए बना रहे हैं, यू हैव ऑल द राइट टू डू दैट. कि भाई मुझे खुशी होगी भाई इतने लोग देख रहे हैं, मेरे लिए काफ़ी है और मैं इन्हें एड्रेस कर रहा हूँ. मैं आम आदमी अप्रिशिएट करे अच्छी बात, नहीं करे कोई बात नहीं, आप बनाइए वैसे पिक्चर. आप अगर आम आदमी से बात करना चाहते हैं तो आपको उसका इंटेलेक्चुअल लेवल क्या है, उसकी अंडरस्टैंडिंग क्या है, देन ही हैज़ अ ट्रेडिशन ऑफ सिनेमा जो उसके साथ चलती है. उस ट्रेडिशन की आप इज्जत करें. तो एक बहुत अच्छी बात लेनिन ने कही थी. लेनिन ने कहा था कि लीडर वो है जो लोगों के आगे चले. लेकिन अगर वो इतना आगे चले कि लोग देख ही ना पाए तो उसे फॉलो कैसे करें. कितनी अच्छी बात है. तो ये एक बैलेंस चाहिए. यू हैव टू पुश द एनवेलप. बट हाँ, टू सम एक्सटेंट मोर एंड मोर. एज अ मैटर फैक्ट, जो सुपर टूपर हिट फिल्में हैं आप उन्हें देखिए, ये वही हैं जिन्होंने एनवेलप पुश किया. ये बैठे हैं बराबर में. जो हिंदुस्तान की हिस्ट्री में जिस पिक्चर ने पहली बार 300 करोड़ छुआ, तो पब्लिक ने पसंद किया होगा तो 300 करोड़ छुआ. इन्होंने उस एनवेलप को पुश किया था. पीके 99% लोग उस सब्जेक्ट को दे वोंट हैव टच्ड इट विद अ बार्ज पोल. तो ऐसा नहीं है कि आप एनवेलप पुश नहीं करें और फिर आप समझें कि हम सुपर डुपर हो जाएंगे. वही लोग होते हैं बड़े जो धीरे सरकाते हैं आगे. लेकिन अब आप उठा के एनवेलप वहाँ रख देंगे जहाँ बच्चे की नज़र ही ना पहुँचे, तो फिर वो नहीं आएगा. राजू सर, डू यू थिंक यू
Ranbir Kapoor can completely transform into a Sanjay Dutt on screen. How do you see it? How do you visualize it? Like, for instance, the reason why I ask is when Priyanka Chopra was cast for Mary Kom, there were a lot of sections that said probably she doesn't look like Mary Kom, there is no essence or feeling. So do you have any such concerns as far as Ranbir Kapoor goes? See, dekhi, whenever you make a film on someone, aap epic banayenge kisi ke upar bhi, to aapko 100% wo face to milega nahi. Gandhi bhi jab bani to Ben Kingsley ko cast kiya gaya to 100% वैसे दिखते नहीं थे वो, उनकी हाइट वैसे नहीं थी. मैं आपको किस्सा एक बताता हूँ. हम लोग जब लगेरा मुन्ना भाई बना रहे थे तो उस वक्त भी यही हुआ था कि हमको एक दिलीप प्रभाकर जी गांधी जी का रोल कर रहे थे. तो बाकी रिसर्च तो कर ली हमने, चलो ऐसे दिखते थे, ऐसे कपड़े पहन लेंगे, ओवरऑल लुक कर लेंगे, कैसे बात करते थे, उसके हमने काफ़ी टेप्स निकाले. एक जगह पर हमको डाउट आया कि गांधी जी की हाइट क्या थी, वी शुड कास्ट समबडी हूज ऑफ दैट हाइट. हमने किताबों पे किताबें पढ़ डाली. अभिजात जी जो अहमदाबाद में पले बड़े हैं, उन्होंने गुजराती में किताबें निकाली, वो महादेव जी की डायरियाँ निकाली सब में, मगर कहीं भी गांधी जी की हाइट का मेंशन ही नहीं है. और हम लोगों ने फिर ठीक है, हमने प्रभावल जी के साथ शूट कर ली. फिर दो साल पहले की बात है, मैं गेरवाड़ा जेल गया. वहाँ ये प्रिजनर्स लोग एक प्ले कर रहे थे जिसमें संजय दत्त भी था, तो मुझे उन्होंने उस टाइम इनवाइट किया था कि आप आके जेलर जेल में प्ले हो रहा है तो आप आके देखिए. तो मैं वहाँ गया तो मुझे जेलर साहब, इससे पहले आप वो हाइट बता दें, मैं एक गेस लेना चाहता हूँ. हाँ, मेरा ख्याल है कि गांधी जी की हाइट 5'9" के करीब थी. आप बताइए. अब बताता हूँ मैं. मेरे साथ हुआ ये, मैं जेल पहुँचा तो वो जेलर ने मुझे ऐसा एक चक्कर लगवाया. तो वहाँ पे एक छोटा सा उन्होंने म्यूजियम सा बनाया, गांधी जी वहाँ पे 2-3 बार रह चुके थे. तो उस कोठरी में लेके जहाँ वो रहे थे, तो वहाँ पे एक बाहर एक फ्रेम करके एक कागज़ चिपका हुआ था जो कॉपी था कि जब भी कोई कैदी को लाया जाता था उनके पास नाम पता उनका हाइट उनका वज़न सब कुछ उसमें रिकॉर्ड किया जाता था. तो वहाँ पे उनकी हाइट मेरे को पहली बार 2 साल के बाद देखने को मिली, वो थी 5'3". 5'3"? हाँ, 5'3"? हाँ. तो क्योंकि बेन किंग्सले ने प्ले किया जो खुद लंबे थे. तो आपकी बात पे आने पे कि आई थिंक बियॉन्ड पॉइंट ये फर्क नहीं पड़ता कि आप तकरीबन उस किस्म का एक इंसान. तो मुझे लगता है रणबीर एक स्टार दिखता है, वो संजू को बहुत अच्छी तरह से जानता है, तो उनको कहानियां सारी उसकी पता है, तो वो इंटरनली तो एटलीस्ट वो वैसा प्ले कर पाएगा. और 5 मिनट में आदमी जब इंसान फिल्म देख रहा है, अगर वो फिल्म में घुस जाए तो फिर कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन है. सर, बट स्टोरी वाइज डू यू थिंक द सेक्शन वेयर यू विल बी शोइंग द ट्रू संजय दत्त टू द ऑडियंस, यू हैव आल्सो सेड दैट यू विल बी शोइंग द अंडरवर्ल्ड साइड ऑफ दिस, यू थिंक दैट वुड बी द मोस्ट डिफिकल्ट पार्ट फॉर यू टू डायरेक्ट एज अ डायरेक्टर? बिकॉज़ यू आल्सो सेड दैट यू वर, यू नो, दैट्स द पार्ट वेयर यू अ बिट दिस अबाउट टचिंग दैट पार्ट. सी, बायोपिक आप जब बनाने जाते हैं, मुझे लगता है लाइफ किसी की इतनी ज़्यादा होती है कि 3 घंटे में सिमट नहीं सकती. आप गांधी भी ले लें, एटनबर्ग की गांधी, वो मुझे बहुत ही खूबसूरत फिल्म लगी थी. वो उसमें भी देखें तो आप उनकी निजी ज़िंदगी के बारे में कुछ नहीं बताया गया कि उनके बच्चों के साथ कैसे संबंध थे उनके, वो उसको उन्होंने उस एरिया को टच ही नहीं किया है, वो अलग है. तो इसमें भी हम हर एरिया को टच नहीं कर पाएंगे जो हमको लगता है कि अहम है उनकी. Would that be the most difficult thing for you? नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता कि ये डिफ़िकल्ट है, ये ज़्यादा ईजी है. हम एक स्क्रिप्ट लिख रहे हैं, एक स्क्रिप्ट लिखेंगे जब वो ऐसा कुछ नहीं होता कि ये कोई डिफिकल्ट है. Okay. कम डिफिकल्ट है. Is the name Baba? We haven't fixed a name yet. अभी तक नाम नहीं रखा है. Okay. So this question is to you, sir. You've written beautiful stories, you've written Shole, and today we see people remaking films. So what is your take on remaking? There's no harm in remaking film at all. As a matter of fact, would you remember that Ten Commandments was made 3 times? Martin Scorsese, jaise director ko, jis film pe direction ka Oscar mila, it was a remake of a Far Eastern film. बहुत सी पिक्चरें रीमेक हुई हैं और बहुत अच्छी तरह से हुई हैं और बहुत बेहतर बनाई गई, लेकिन कुछ क्लासिक्स ऐसी होती हैं. अब मतलब गॉन विद द विंड को अगर कोई रीमेक करे तो नादानी होगी, बिकॉज उस सब्जेक्ट का जो मैक्सिमम था पॉसिबिलिटी थी वो इस्तेमाल कर ली गई. या कल को आप गॉडफादर जो ब्रांडो जिसमें थे शोले बनाने लगे हैं तो अब वो उसके ऊपर नहीं जाएगी, तो या साउंड ऑफ म्यूजिक जो बनी थी
अब वो जैसी बन गई वो रॉबर्ट वाइज की बनाई हुई पिक्चर वो परफेक्ट है, अब उसे छोड़ दो. बट देर आर पिक्चर विच लेंड देमसेल्फ बिकॉज उस ज़माने में टेक्नोलॉजी नहीं थी, उस ज़माने में वो बजट नहीं थे, वो इफेक्ट नहीं आप ला सकते थे, या वो कहानी अब जो थोड़ी सी डेटेड हो गई उसे आप मॉडर्नाइज करके ज़्यादा एनर्जाइज करके एक इंटरेस्टिंग फिल्म बना सकते हैं, देन यू शुड डू इट. नो, हम देवदास है, मतलब अगर देवदास रीमेक नहीं हुई होती तो हमारे पास दिलीप कुमार की देवदास ही नहीं होती, विच इज बिमल रॉय जो कैमरामैन थे पहली बरुआ की देवदास की, उन्होंने ये पिक्चर डायरेक्ट की और वो ना फिल्म हैज मेड. तो शिल भी इसे कि देवदास बिमल रॉय को नहीं बनानी चाहिए थी. आई वॉन्ट से दैट बिकॉज आई लव दैट फिल्म. तो डिपेंड करता है कि आपने क्यों इसे चूज किया रीमेक करने को और उसमें आपका क्या कॉन्ट्रीब्यूशन हुआ कि देखिए वाकई अगर ये दोबारा ना बनी होती तो ऐसा ना होता. राजू सर, डू यू थिंक इट विल गेट इंक्रीजिंगली डिफिकल्ट फॉर सेलेब्स टू नाउ ओपनली एक्सप्रेस देयर ओपिनियंस ऑन सोशियो पॉलिटिकल इश्यूज? आई थिंक जैसे मैंने अभी कहा कि वो आई थिंक द मीडिया नीड्स टू बी वेरी रिस्पॉन्सिबल एट सम लेवल ऑफ नॉट हाईलाइटिंग वॉट एवर इज. वो कई बातें कही जाती है जनरल फ्लो में, कई बातें कही जाती है, उसमें से अगर चूज करके उस चीज़ को हाईलाइट कर लिया जाए तो मुझे लगता है वो उसका गलत असर होता है, उसका नेगेटिविटी कुछ फैलता है. तो आई थिंक वी ऑल नीड टू बी वेरी रिस्पॉन्सिबल समवेयर. ओके सो फाइनली, व्हेन विल संजय दत्त बायोपिक बी रेडी, बाय व्हाट एनी डेट दैट यू हैव इन माइंड? वी विल स्टार्ट मिड नेक्स्ट ईयर, सो ईयर ईयर एंड हाफ फ्रॉम देयर. 2017? या 2017. थैंक यू. थैंक यू सो मच सर. One last, right? One, radio.